जब किसी को कोल्ड यानी नजला होता है तो उनके नाक में म्यूकस ब्लॉक होने के कारण नाक से सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और बैक्टीरिया बाहर निकालने के लिए छींक भी बहुत ज्यादा आती है। लेकिन किस तरह एक नाक में पानी डालने से दूसरे नाक से म्यूकस बाहर निकल जाता है, आज हम आपको ये दिखाएंगे कि आप ये किस तरह कर सकते हैं और सेफ है या नहीं। इस प्रोसेस के लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक ऐड करना है और किसी बोतल में इस पानी को लेकर इस तरह ब्लॉक वाले नाक में इसका प्रेशर मारना है, जिससे ब्लॉक वाला म्यूकस गर्म वाले पानी के प्रेशर से आगे की साइड मूव हो जाएगा और सारा म्यूकस पानी के साथ साथ दूसरे नाक से बाहर निकल जाएगा। नाक का ब्लॉक म्यूकस खुलने की वजह से आपको सांस लेने में राहत मिलेगी और नजला भी ठीक हो जाएगा। ये 100% सेफ है, बच्चे भी इसको कर सकते हैं।